तेरा शहर छोड़ जाऊंगा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा। हो गए तेरे प्यार में हम, अब होश में आना मुश्किल है। तुमने वादा किया था। पाकिस्तान की फिल्मी दुनिया और टीवी के मारूफ गुलकार मुजीब आलम 1960 की दहाई में गुलकारी के उफक पर नमूदार हुए। इस जमाने में अहमद रुश्द और मेहदी हसन आसमाने गएगी पर छाए हुए थे, लेकिन अपनी फनी पुख्तगी से जल्द ही उन्होंने अपना मकाम बनाया और फिल्म जलवा के इस गीत वो नकाब रुख पलट कर जरा सामने तो आए कि मकबूलियत ने मुजीब आलम के लिए कामयाबी के दर खोल दिए, जिसके बाद उनके मकबूल गानों की फहरिस्त तवील होती चली गई और फिल्म चकोरी में उनके गाए हुए गीत वो मेरे सामने तस्वीर बने बैठे हैं ने मकबूलियत के कई रिकॉर्ड तोड़ डाले। मेरे हर ख्वाब की ताबीर बने बैठे हैं। इस गाने पर उन्हें निगार अवार्ड भी मिला। उन्होंने उर्दू के अलावा बंगाली, पश्तो और पंजाबी में भी गाया। उनके दूसरे मशहूर गीतों में यूं खो गए तेरे प्यार में हम, मैं तेरे अजनबी शहर में, और ये समा प्यार का कारवा, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा जैसे गीत शामिल है। टीवी के लिए उनका गीत मेरा हर गीत है हंसते चेहरों के नाम बहुत मकबूल हुआ। अपनी आखिरी उम्र में शोबे से वो किनारा कश हो गए थे। 4 सितंबर 1948 को भारत के शहर कानपुर में पैदा होने वाले मुजीब आलम ने क़याम पाकिस्तान के कुछ बरस बाद अपने ख़ानदान के हमराह हिजरत करके कराची में सकूनत इख्तियार की। मुजीब आलम बचपन ही से बेहद सुरीले थे। उन्होंने 12 बरस की उम्र में रेडियो के जरिए फन गुलकारी में कदम रखा। रेडियो में उनकी आवाज़ से ही मुतासर होकर मौसीकार हसन लतीफ़ ने उन्हें अपनी फिल्म नरगिस में गायकी का मौका दिया, मगर ये फिल्म रिलीज न हो सकी। वालिम की रिलीज होने वाली पहली फिल्म मजबूर थी। 1966 में उन्होंने फिल्म जलवा, 1967 में चकोरी का एक एक नगमा रिकॉर्ड करवाया जो बहुत मशहूर हुए, जिसके बाद मुजीब आलम ने वापस पलट कर नहीं देखा और अपनी मधुर आवाज से फिल्मी दुनिया को सजाते चले गए। मुजीब आलम ने पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के सुनहरे दौर में नाम कमाया जब अहमद रुश्दी और मेहदी हसन के अलावा सलीम रजा, मुनीर हुसैन और मसूद राना की गायकी को फिल्म की कामयाबी की जमानत गर्दाना जाता था। उन्होंने उर्दू के अलावा बंगाली, पश्तो और पंजाबी में भी अपनी आवाज का जादू बखेरा। जिन फिल्मों में उनके गाए हुए नगमे बहुत पसंद किए गए उनमें दिल दीवाना, घर अपना घर, जाने आरजू, माँ बेटा, लोरी, तुम मिले प्यार मिला, सौगात, शमा और परवाना, कसम उस वक्त की, आवारा, मेरे हम सफर, अनजान और हातिम ताई वगैरह सरे पहरस थे। मुजीब आलम 2 जून 2004 को कराची में दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गए, लेकिन उनके गाए हुए नगमे आज भी मकबूल है। मैं दिल हूँ तू धड़कन मेरी हर दम साथ हमारा, तू जिंदा है मेरा मैं तेरा जिया, पल पल मेरा प्यार पुकारे प्यार पुकारे। कभी आह बन के लब पे तेरा नाम ना आए, नामवर इनकलाबी अवामी शायर हबीब जालिब की लिखी ये गजल मारूफ मौसीकार हसन लतीफ ने सुरीली आवाज के हामिल मुजीब आलम से सिर्फ 16 बरस की उम्र में अनरिलीज फिल्म नरगिस के लिए गवाई थी। उन्होंने मुजीब आलम को किसी प्रोग्राम में नामवर गुलकार मोहम्मद रफी का गीत गाते सुना तो फैसला किया कि वो इस सुरीले गाय को
अवामी तौर पर मौका देंगे। नरगिस मुकम्मल न हो सकी और लोगों तक मुजीब आलिम की गई मस्कूरा गजल न पहुंच सकी। रिलीज के तनाजुर में मुजीब आलिम की आवाज से आरास्ता पहली फिल्म मजबूर 1966 रिलीज थी। इस फिल्म में उनसे मौसीकार तसद्दक हुसैन ने शायर कतील शफाई की लिखी ये खूबसूरत लोरी गवाई, जो फिल्म में संतोष कुमार पर फिल्माई गई। आजा मेरी नींदिया, आजा प्यारी नींदिया, आजा चोरी चोरी, आजा प्यारी नींदिया। 1966 में फिल्म मजबूर के अलावा मुजीब आलिम की सुरीली आवाज फिल्म जान पहचान, लोरी, जलवा और हुसन का चोर में समातों को असूदा कर गई। कुछ यूं, राज अश्कों में छुपाने का हुनर क्या कहना, जान पहचान, मैं खुशी से क्यों न गाऊं, मेरा दिल बिगा रहा है। फिल्म लोरी, वो निकाब रुख उलट कर यूं सामने न आए, कोई जाके उनसे कह दे हमें यूं न आजमाए। फिल्म जलवा, रुख उलट कर अभी सामने न आए, कूल हंस के खिल गए अश्क मोती बन गए। फिल्म हुसन का चोर, हिम्मत वाले अलबेले राही। फिल्म हुसन का चोर 1967 में मुजीब आलिम की आवाज से सजी फिल्मों में बेरहम, चकोरी, हातिम ताई इलाकों में एक शामिल है। गीत छेड़ प्यार का धड़कते दिल के सांस पर। फिल्म बेरहम, हमरा, माला, वो मेरे सामने तस्वीर बने बैठे है, मेरे हर ख्वाब की ताबीर बने बैठे है। फिल्म चकोरी, मेरे हर ख्वाब की ताबीर बने बैठे हैं। इस गीत की उम्दा गई के एवज मुजीब आलम को निगार अवार्ड अता किया गया, जो उनका इकलौता अवार्ड साबित हुआ और मौसीकार रोबिन घोष के साथ मुजीब आलम का ये वाहिद नगमा भी है। खुदा ने हुस्न दिया ऐसा बेमिसाल तुम्हें। फिल्म हातिम ताई, साथी कहा हो आवाज तो दो। फिल्म लाखों में एक 1968 में मुजीब आलम की मधुर आवाज से सजी गीत तकी तकी सी जिंदगी, बुझी बुझी सी शाम है। फिल्म आवारा, यूं खो गए तेरे प्यार में हम, अब होश में आना मुश्किल है। फिल्म अफसाना, चूंकि अनपढ़ रहना बुरा है इसलिए थोड़ा पढ़ लिख लो। फिल्म बेटी बेटा, वाहरी किस्मत तेरी दुहाई। फिल्म बुजदिल, ए जाने आरजू मुझे कैसे बुलाए, जाने आरजू, खो गए तुम कहां लुट गए हम यहां। फिल्म जंगली पुल, मेरी जान मेरे हम सफर न रो। फिल्म दूसरी शादी, इन हसीनों से कह दो, महजबीनों से कह दो। फिल्म असमत, एक मुद्दत से दीवाना दिल, खुशियों का जमाना भूल गया। फिल्म करिश्मा, कि जैसे हसीनों का खुदा मिल गया है। 1972 में मुजीब आलम सिर्फ फिल्म मेरे हम सफर में नगमा सरा हुई। 1973 में भी दुल्हन रानी में इस से गाने में माला और रजब अली के हमरा नगमा सरा हुए। टूट गए सब ख्वाब सुहाने, आग लगी अरमानों को। 1974 में मुजीब आलम ने एक से जायद फिल्मों के लिए नगमात गाए। 1975 में मुजीब आलम की कोई फिल्म ना आ सकी। 1976 में उन्होंने फिल्म तकदीर कहा ले आई में ये दो गाना माला के साथ गाए। 1977 और 1978 भी मुजीब आलम की फिल्मों के बगैर गुजरे। 1979 में उनकी आवाज फिल्म पैसा बोलता है कि इस गाने में इशरत जहां और रिजवान जबीन के हमरा सुनाई दी। 1980, 81, 82 भी मुजीब आलम के नगमात से खाली रहे। 1983 में उनका गाया हुआ एक दिलकश नगमा फिल्म मांग मेरी बर्दो में सुनाई दिया। 1984, 85 में भी मुजीब आलम फिल्मों के बगैर रहे और 1986 में उनकी गायकी से आरास्ता आखिरी फिल्म सियासत आई। मस्कूरा बाल उर्दू फिल्मों के अलावा मुजीब आलम ने पंजाबी फिल्मों के लिए भी आवाज का जादू जगाया। इनकी पहली पंजाबी फिल्म प्यार दा वेरी 1968 थी, जिसमें उन्होंने माला बेगम के साथ दो गाना गाया था।